पुणे एक्सप्रेस हाईवे कम समय में पूरा हुआ तो हमारे एनएचआई के चेयरमैन यहाँ उपस्थित हैं। हम लोग दिल्ली में एक ईस्टर्ली और वेस्टर्ली बाईपास रिंग रोड एक्सिस कंट्रोल एक्सप्रेस हाईवे बना रहे हैं और प्रधानमंत्री ने इसका भूमि पूजन किया और उन्होंने मुझे पूछा कि ये कितने दिन में पूरा होगा। तो मैंने उनको कहा कि ये 2.5 साल में पूरा होगा। तो उन्होंने क्यों 2.5 साल लगता है, आपने इसको 400 दिन में पूरा करना चाहिए, क्योंकि इससे दिल्ली का 50% ट्रैफिक जाम और 50% पोल्यूशन कम होगा। और मुझे आज 100 दिन पूरे हुए हैं। इतना जोरों में काम शुरू है कि अभी 300 दिन के अंदर यानी 400 दिन में हम 15,000 करोड़ का ये प्रोजेक्ट एक्सिस कंट्रोल एक्सप्रेस हाईवे पूरा करेंगे, ये मेरा विश्वास है।